दोस्तों ये जनरल टेक का एसी है और इसमें ये प्रॉब्लम हो रहा है कि इसका इंडोर तो और आउटडोर दोनों चलता है लेकिन कूलिंग नहीं होता है। मैं जब इंडोर चेक किया तो कूलिंग बिल्कुल भी नहीं हो रहा था और इसका एक फ़िल्टर चेक किया तो फ़िल्टर क्लीन था, फ़िल्टर का कोई प्रॉब्लम नहीं था। और यहाँ पे भी आउटडोर चालू है और यहाँ पे भी कॉइल एकदम क्लीन है, इसमें मिट्टी नहीं है। लेकिन जब मैं चार्जिंग गेज लाइन लगाया दोस्तों तो इसमें गैस दिखा रहा है, आप देख पा रहे हैं इसमें गैस है, यानी स्टैंडिंग प्रेशर पूरा दिखा रहा है। और इसमें जब एम्पियर मीटर लगाया मैं तो कंप्रेसर नहीं चल रहा है। ये जो 1.68 एम्पियर ले रहा है, ये इंडोर का एम्पियर ले रहा है, ठीक है। मोटर का, इंडोर का जो मोटर चलता है उसका एम्पियर ले रहा है और कंप्रेसर नहीं चल रहा है, कंप्रेसर का एम्पियर नहीं ले रहा है। जब कंप्रेसर का एम्पियर लेगा तो कम से कम 8-10 एम्पियर कम से कम तो लेना ही चाहिए था, इससे ज़्यादा ले सकता है क्योंकि ये जो एसी है ये 2.5 टन का एसी है। तो दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आइए इसको ओपन करके चेक करते हैं। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और आपने सुना इसमें साउंड भी आ रहा है, कुछ टाइम के बाद इसमें की करके एक साउंड भी आ रहा है, तो उसको भी हम चेक करेंगे कि किस प्रॉब्लम की वजह से साउंड आ रहा है। तो आइए वीडियो को चालू करते हैं। दोस्तों ऊपर का मैंने कवर ओपन कर लिया है और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे एक कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, एक कैपेसिटर है और ये फ़ैन कैपेसिटर देख पा रहे हैं। ये फ़ैन कैपेसिटर है 2.5 MFD का, ये फ़ैन कैपेसिटर है और ये 2 पोल का कॉन्टेक्टर है और 60 MFD का कैपेसिटर लगा हुआ है। दोस्तों यहाँ से मैंने क्या किया है, पावर को बंद किया है। अब यहाँ से पावर को मैं चालू करूँगा, उसके बाद से एक कॉन्टेक्टर है, इसको पुश करूँगा, एम्पियर चेक करूँगा कि कितना एम्पियर जा रहा है, ठीक है। तो एक बार इसको यहाँ से चालू कर लेते हैं। अभी इसमें पावर आ चुका है और मैं कॉन्टेक्टर पुश करता हूँ। एक बार आप एम्पियर को ज़रूर चेक कीजिएगा। आप देख पा रहे थे, मुझे तो समझ में नहीं आया कितना एम्पियर तक गया। एक बार और पुश करते हैं, अभी नहीं चल रहा है, यानी कुछ टाइम के बाद ये साउंड आ रहा है, यानी इसमें अजीब सा साउंड आ रहा है, ठीक है। अजीब सा साउंड आने के बाद ये साउंड चला जा रहा है और कंप्रेसर नहीं चल रहा है। तो दोस्तों ये साउंड आने का कई रीज़न हो सकते हैं। सबसे पहले अगर हमारा कंप्रेसर में स्टार्टिंग रनिंग कॉमन है, इसमें से अगर हमारा रनिंग ख़राब हो जाए यानी रनिंग टूट जाए तो केवल स्टार्टिंग और कॉमन लगे रहेंगे तो ऐसा साउंड आ सकता है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, हमारा कैपेसिटर ख़राब हो जाता है। ये जो आप कैपेसिटर देख रहे हैं, अगर ये कैपेसिटर ख़राब हो जाए तो इस टाइप के साउंड आएंगे और कंप्रेसर नहीं चलेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस कैपेसिटर को हम चेंज करके दूसरा कैपेसिटर लगाते हैं, फिर चेक करते हैं कि हमारा कंप्रेसर चलता है कि नहीं। कई बार कैपेसिटर ख़राब होने की वजह से प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो दोस्तों मैंने क्या किया, कैपेसिटर चेंज कर दिया। आप देख पा रहे हैं 60+5 का कैपेसिटर लगा दिया। इसमें पहले भी 60+5 का लगा हुआ था, आप देख पा रहे हैं 60+5 का कैपेसिटर इसमें लगा हुआ था, जो कि मैंने चेंज कर दिया है। अभी यहाँ से आइसोलेटर से पावर देके कॉन्टेक्टर को पुश करके देखते हैं कि हमारा कंप्रेसर चलता है कि नहीं। उसके बाद अगर कंप्रेसर नहीं चला तो हमको कंप्रेसर को भी चेक करना है और कंप्रेसर का वायरिंग वगैरह सब कुछ सही है तो हमारा कंप्रेसर ख़राब होने का चांस है। फिर उसके बाद हम कंप्रेसर का कंटिन्यूटी वगैरह चेक करेंगे, तो वो बात की बात है। पहले हम आइसोलेटर को चालू करते हैं, इसमें पावर देते हैं और कॉन्टेक्टर को पुश करते हैं। दोस्तों इसमें पावर आ चुका है, आप क्लेम मीटर पर चेक करें। मैंने क्या इसको कॉन्टेक्टर को पुश कर रहा हूँ, आप क्लेम मीटर पर चेक करें। यानी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। अभी हमको क्या करना है, आगे का पैनल ओपन करना है, कंप्रेसर का वायर चेक करना है, कंप्रेसर का वायर चेक करना है, कंप्रेसर। दोस्तों मैंने आगे का फुल बॉडी ओपन कर दिया है और मैं पहले ही आपको बोला था अगर इसका वायर जला होगा कंप्रेसर का तो ऐसे प्रॉब्लम हो सकता है। आप देख पा रहे होंगे ये वायर जल गया है, यहाँ से अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है। ये देखिए यहाँ से ये वायर जल गया है, ठीक है। तो इसके वजह से इसको क्या है कि रनिंग नहीं मिल पा रहा है, यानी इसको रनिंग नहीं मिल पा रहा है। रनिंग ना मिलने की वजह से इसमें फेस तो जा रहा है और टी करने की साउंड आता है। और अभी उसको मैं वायर को काट के अच्छे से उसमें
टर्मिनल क्लिप वगैरह में लगा दूंगा तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। केवल उसके वजह से ऐसे प्रॉब्लम आ रहा था। यानी मैं जो कैपेसिटर चेंज किया हूँ, कैपेसिटर पहले वाला भी सही था, वो ख़राब नहीं था। तो मैंने क्या करूँगा, अभी जो नया वाला कैपेसिटर लगाया वो निकाल लूँगा, पुराना वाला फिर से लगा दूँगा, और वो जो थिम्बल का प्रॉब्लम है वो थिम्बल को मैं अभी सही कर दूँगा। और जैसे मैं सही करूँगा हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों अभी उसके बारे में मैं वीडियो बनाऊँगा, क्लिप चेंज करूँगा, क्लिप लगाऊँगा, फिर एसी को चालू करूँगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो इतना आप समझ ले कि बस उसका वायर में लगा दूँगा, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हम वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। जय हिंद।